एक छोटे गांव में बुद्धा किसान और उसका होशियार जादुई कबूतर रहते थे। एक दिन कबूतर ने सोचा, क्यों ना क्रिकेट टीम बनाई जाए। उसने अपने दोस्तों कबूतरों को बुलाया और सबने मिलकर क्रिकेट खेलना शुरू किया। बुद्धा किसान अंपायर बन गया और जोर से बोला, आ। बच्चे जोर जोर से चीयर करने लगे। कबूतर बॉलिंग, बैटिंग और फील्डिंग सब कर रहे थे। एक कबूतर ने लंबा सिक्स मारा और बॉल पेड़ पर अटक गई। सब हंसने लगे। गांव में खुशी का माहौल बन गया। आखिर में सबने मिलकर बोला, टीम वर्क से सब मुमकिन है।